अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। इस वक्त मैं आदिल शाह कोच में कराची से पुलकम्बर के लिए ट्रेवल कर रहा हूँ। हम इंडस हाईवे पर अपना सफ़र मुकम्मल कर चुके हैं और इस वक्त हम इंडस हाईवे से मूव करके नेशनल हाईवे से जोड़ने वाले लिंक रोड पर जा रहे हैं। इस जगह का नाम आमरी पुल कहलाता है। 12:04 हो रहे हैं। लाड़काना, शहदाद कोट, कंबर जाने वाली गाड़ियाँ सीधी चली जाती हैं और सेवन दादू से होती हुई लाड़काना जाती हैं। सीधा रास्ता भी जाता है डीजी खान के लिए, मगर वो मोटरवे से नहीं, फिर वो जीटी रोड से जाएगा, जिसमें आप लाड़काना से आगे रत्तू डेरो, फिर शिकारपुर से होते हुए कंदकोट, कश्मोर, रुझान, राजनपुर से होते हुए डीजी खान जा सकते हैं। लेकिन हम उस तरफ नहीं जा रहे और हम यहाँ से लिंक रोड पर सफ़र करके काजी अहमद निकलेंगे और वहाँ नेशनल हाईवे पर अपना सफ़र जारी रखेंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको सैलाब के बाद नेशनल हाईवे की सूरत हाल भी बताऊंगा। जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने आपको सैलाब के बाद मेहरान हाईवे की सूरत हाल बताई कि मेहरान हाईवे अब बिल्कुल क्लियर है, मेहरान हाईवे पर पानी वगैरह नहीं है। अलबत्ता कुछ जगह ऐसी हैं जहाँ पर रोड थोड़ा सा ख़राब है, क्योंकि वहाँ रोड के ऊपर मट्टी और पत्थर डले हुए हैं और ये वो जगह हैं जहाँ पर पानी वगैरह था। तो सामने ही आपको एक टूल प्लाज़ा भी नज़र आ रहा होगा और साथ में आदिल शाह का मुल्तान टाइम भी सामने आपको नज़र आ रहा होगा, उसकी बैकलाइट्स। यहाँ पर ये पुल बना हुआ है जो कि दरिया सिंध के ऊपर है और यही दरिया आगे जाकर कोटरी तक पहुँचता है और फिर कोटरी से आगे ये समंदर में जाकर गिर जाता है। और सुना है कि इस दफ़ा सैलाब में जो पानी था, अगर उस पानी की कीमत का हिसाब लगाया जाए तो ये अरबों डॉलर का पानी था जो कि हमने ज़ाया किया है। 12:06 हो रहे हैं, हम टोल प्लाज़ा पर पहुंच चुके हैं। मज़ीद हमारे साथ रहिएगा और अपडेट आपको मिलती रहेंगी। उम्मीद करता हूं कि वीडियो भी आपको पसंद आएगी।
टोल प्लाज़ा क्रॉस करके हम निकले हैं तो यहाँ पर साइडों पर पानी भी नज़र आ रहा है और रोड की हालत भी यहाँ पर काफ़ी ख़राब नज़र आ रही है। इस वक्त 1:44 हो रहे हैं। हम मोरो से स्टॉप करने के बाद रवाना हो रहे हैं। तकरीबन 30 मिनट का हमारा यहाँ पर स्टॉप है और कराची से मोरो तक नॉर्मली 5 घंटे लगते हैं, तो 5 घंटे हमें यहाँ पर लग चुके हैं। तकरीबन 8:20 पर हम कराची से निकले थे सोहराब रोड से और इस वक्त 1:45 हो रहे हैं, तो 5 साढ़े 5 घंटे हमें यहाँ तक लग गए हैं। अगरचे हमारा 1 घंटा फिटारो टोल प्लाज़ा पर भी ज़ाया हुआ है। ये वीडियो मैं यहाँ पर ख़त्म करता हूँ। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो में काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।